The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with forensic classes by Diksha and make your NET forensic exam dreams come true. Download the app now. Before starting today's class, a quick reminder that we have an application. Application के लिंक आपको description में मिल जाएगी, वहाँ से आप इसे download कर सकते हैं। हमारी application Play Store और App Store दोनों ही जगहों पे available है। जैसे ही आप application download करेंगे, आपको store पे click करना है। Store पे click करते ही सारे के सारे courses आपको नजर आने लगेंगे। We have classes and courses for UGC NET Forensic Science and Criminology. So UGC NET Paper 1 plus Paper 2 के courses available है in the subject of Forensic Science and in the subject of Criminology. इसके अलावा we have entry classes. So NFSU entrance, CUET PG and CUET entrance की classes available है हमारे official application पे. So basically forensic science से related जितने भी entrances and examination होते हैं उन सभी के courses आपको हमारे platform पे मिलेंगे and आप अपने exam के according classes join कर सकते हैं. Scientific officer, different scientific officer की जो recruitments होती है, different scientific officer के जो recruitments होते हैं उन सभी के classes and courses भी available होते हैं हमारे official application पे. So do join these classes and start your preparation with us. So as I said that we have two types of classes. We have study material class and we have video lecture classes. So video lecture classes complete course and classes आप कह सकते हैं because उस course में आपको मिलता है video lecture. सारे के सारे syllabus को cover करता है video lecture. Study material बिल्कुल study material notes होते हैं, concise study material आपको मिलता है. Sample MCQs and mock test आपको मिलते हैं. तो video lecture course में ये तीनों की तीनों चीजें ही आपको मिलेंगी. Previous year question paper भी इस course में included है. So आपको ये complete course मिलता है जैसे हम कहते हैं video lecture course. इसके अलावा होता है study material course. So study material course में आपको सिर्फ और सिर्फ PDF notes, study material और sample MCQs and mock test मिलते हैं. So this is study material course. And ये सारा कुछ include करता है video lecture course. So we have these two types of courses in our official application for different examination and entrance examinations. So do download our application and join our classes and start your preparation with us. Hello and welcome to the class. और आज के class में we are discussing handling, collection, preservation of digital evidence of digital evidence. तो digital evidence क्या है हमने पढ़ा है, हमने computer forensics already पढ़ ली है. तो digital evidences वो evidences होते हैं जिनका डिजिटल नेचर होता है, डिजिटल थिंग्स होते हैं, वो डिजिटल ऑब्जेक्ट्स होते हैं. जब वो किसी क्राइम सीन से एसोसिएट हो जाते हैं, किसी क्राइम सीन से तो वो डिजिटल, वो साइबर क्राइम हो सकता है, कंप्यूटर क्राइम हो सकता है, और वो कोई भी नॉर्मल क्राइम सीन भी हो सकता है. तो कोई भी ऐसा ऑब्जेक्ट विच इज़ एसोसिएट विद अ क्राइम सीन, दैट इज नथिंग बट एविडेंस. अगर वो एविडेंस डिजिटल नेचर का है, सो दैट इज डिजिटल एविडेंस. तो डिजिटल एविडेंस हमने वर्ड क्लियर हो गया कि वट इज डिजिटल एविडेंस. तो डिजिटल एविडेंस की हैंडलिंग कैसे करनी है, आपको कैसे उसको हैंडल करना है, उसको कलेक्ट कैसे करना है. आप जब क्राइम सीन की प्रोसेस करते हो तो यू विल कलेक्ट द एविडेंसेस. तो डिजिटल एविडेंसेस को कैसे कलेक्ट करना है और प्रिजर्व कैसे करना है. प्रिजर्व करना भी इम्पॉर्टेंट है, उसको सिक्योर करना भी इम्पॉर्टेंट है. तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें आज के लेक्चर में हम करेंगे कि आपको डिजिटल एविडेंस हैंडल कैसे करने हैं, आपको डिजिटल एविडेंसेस का कलेक्शन कैसे करना है एंड प्रिजर्वेशन कैसे करना है. ये सारा हैंडलिंग, कलेक्शन एंड प्रिजर्वेशन सारा कुछ किसका देखना है, हमको डिजिटल एविडेंस का देखना है. किसका देखना है, डिजिटल एविडेंस का देखना है, राइट. तो क्लास शुरू करते हैं और आज देखते हैं. तो शुरू करेंगे फिर से डिजिटल एविडेंसेस से. हमने इन जनरल आइडिया लगा लिया कि व्हाट इज डिजिटल एविडेंस, बट आपको जब लिखना होगा, आंसर पेपर पे लिखना होगा, जब आपको ऐसे काइंड ऑफ राइटिंग करनी पड़ेगी आपके सेमेस्टर और टेस्ट में, तो आप डिजिटल एविडेंस को कैसे डिफाइन करोगे. तो डिजिटल एविडेंस डिफाइन करने के लिए यू विल राइट डिजिटल एविडेंस और इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस. डिजिटल एविडेंस, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस दोनों सेम चीज़ें हैं. आप डिजिटल एविडेंस भी कह सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस भी कह सकते हो. अगर आपके क्वेश्चन में इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस आया तो दैट इज़ नथिंग बट डिजिटल एविडेंस. तो वो है एनी प्रोबेटिव इंफॉर्मेशन स्टोर्ड और ट्रांसमिटेड. दो वर्ड आ रहे हैं यहाँ पे, स्टोर्ड एंड ट्रांसमिटेड.
stored and transmitted in a digital form that a party to a court case may use at trial. ठीक है, तो ट्रायल के टाइम में जब कोर्ट में ट्रायल चल रहा है, किसी केस का ट्रायल चल रहा है, तो जब आप इंफॉर्मेशन स्टोर करोगे, जब आप इंफॉर्मेशन स्टोर करोगे, ट्रांसमिट करोगे इन डिजिटल फॉर्म, डिजिटल फॉर्म में होना चाहिए वो डिजिटल फॉर्म में होना चाहिए, तो जो आप डाटा जो डाटा और इन्फॉर्मेशन आप स्टोर और ट्रांसफ़र कर रहे हो वो डिजिटल फॉर्म में होना चाहिए, और वो डिजिटल फॉर्म का जो डाटा है आप कोर्ट के ट्रायल में जब प्रेजेंट करते हो या यूज़ करते हो तब वो डिजिटल एविडेंस कहलाती है. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर कोर्ट में केस चल रहा है, मेरे पास कोई एविडेंस है जो कि मैंने पेन ड्राइव पे सेव करके रखा हुआ है, तो पेन ड्राइव पे स्टोर करना, उसे ट्रांसमिट करना डिजिटल फॉर्म में, वो डिजिटल फॉर्म हो गया, वो पीडीएफ हो सकती है, वो कोई वीडियो हो सकती है, वो कोई इमेज हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है, पर जब डिजिटल फॉर्म में आप उसे स्टोर और ट्रांसमिट करते हो और उस एविडेंस को आप कोर्ट में रिप्रेजेंट करोगे या कोर्ट में सबमिट करोगे तो वो डिजिटल एविडेंस कहलाएगी. ठीक है, सेक्शन 79A ऑफ IT Act 2018 कैसे डिफाइन करती है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ एविडेंसेस को, तो हम लॉ के लैंग्वेज में देख लेते हैं कि आप डिजिटल एविडेंस को कैसे डिफाइन करते हो. तो एविडेंसेस एज एनी इंफॉर्मेशन ऑफ प्रोबेटिव वैल्यू दैट इज ईदर स्टोर्ड एंड ट्रांसमिटेड इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म and includes computer evidence, digital audio, digital video, cell phones, digital fax machines. तो ये सारी चीज़ें अगर included हैं electronic form में, तो जो मैंने बोला computer evidence हो सकते हैं, digital audio हो सकती है, video हो सकती है, pictures हो सकते हैं, digital fax machine हो सकती है, cell phone हो सकते हैं, computer, laptop, ये सारी की सारी चीज़ें digital evidence के अंदर पे cover होंगी. ठीक है, The main characteristic of digital evidence are, तो digital evidence के main characteristic क्या है, it is latent as fingerprint and DNA, can transcend national borders with ease and speed, highly fragile and can be easily altered, damaged or destroyed and also time sensitive. तो जो हमारा digital evidence है वो क्या कर सकता है, वो borders cross कर सकता है, means आपको internet space पे travel करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ बैठे बैठे अपने बाजू घर के कंप्यूटर पे आप वायरस भेज सकते हो, अल्ट्रेशन कर सकते हो, कुछ दिक्कत कर सकते हो, या फिर आप यहाँ रह के अमेरिका, कनाडा और न्यूजीलैंड, कोई भी देश हो वहाँ पे आप चेंजेस ला सकते हो. डिजिटल एविडेंसेस की ये खास बात होती है कि वो हाईली फ्रेजाइल होते हैं, ये इंफॉर्मेशन एज सच स्टोर नहीं कर सकते, अल्ट्रेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, डैमेज हो जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, डिस्ट्रॉय होने के ज़्यादा हो जाते हैं, और टाइम सेंसिटिव होते हैं, मीन्स एक टाइम के बाद आप उसे रिकवर नहीं कर सकते, या फिर एक टाइम के बाद डिजिटल एविडेंसेस की वैल्यू फिनिश हो जाती है. फॉर दिस रीज़न स्पेशल प्रिकॉशन शुड बी टेकन टू डॉक्यूमेंट, इसी वजह से उन्हें डॉक्यूमेंट करने के लिए, कलेक्ट करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए और एग्जामिन करने के लिए बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होती है. वेन डीलिंग विद द डिजिटल एविडेंस द प्रिंसिपल्स दैट शुड बी अप्लाइड आर एक्शन टेकन टू सिक्योर कलेक्ट डिजिटल एविडेंस should not change the evidence. ठीक है, आपको action लेना पड़ेगा digital evidence को collect करने का, आपको उसे change नहीं करना है. Persons conducting the examination of digital evidence should be trained for this purpose of activity and relating to the seizure, examination, storage and all. तो जो हम बात कर रहे हैं, जब ऐसे evidences की बात आती है तो उनको document करना important होता है, उनको properly collect करना important होता है, preserve करना important होता है और उसकी examination करना important होता है. तो ये सारे processes के लिए एक trained person की ज़रूरत होती है जो वो crime scene को process कर सके, कि उन्हें पता होना चाहिए कि digital evidences कैसे collect करते हैं, कैसे उन्हें secure करते हैं, कैसे preserve करते हैं. तो इसकी ट्रेनिंग उस पर्सन को होनी चाहिए और इससे रिलेटेड एक्टिविटी सिचुएशंस को हैंडल करने की उसे
आदत होनी चाहिए। तो आपको ये पता है कि जैसे कि सीजर करना होता है, सीज करना होता है कोई भी डॉक्यूमेंट, तो सीज कैसे करना है ये पता होना चाहिए, एग्जामिनेशन का पता होना चाहिए, स्टोरेज के बारे में पता होना चाहिए, ट्रांसफ़र ऑफ डिजिटल एविडेंस शुड बी फुली डॉक्यूमेंटेड। तो जैसे जैसे आप डिजिटल एविडेंस को कलेक्ट कर रहे हैं, ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ये सारा कुछ डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है, प्रिजर्वेशन करना ज़रूरी है और अवेलेबल फॉर रिव्यू। तो जो रिव्यू करना है उसके लिए भी आपको अवेलेबल रहना चाहिए, फिर आपको रिव्यू करना पड़ेगा उस डिजिटल एविडेंसेस को। तो कितने कौन कौन से डिजिटल एविडेंसेस हो सकते हैं? डिजिटल एविडेंस रिलेटिंग टू ऑल टाइप ऑफ क्राइम्स। तो जितने भी कंप्यूटर क्राइम्स होते हैं उनमें कौन कौन से एविडेंसेस आपको मिलते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम? कैन बी लोकेटेड इन मेनी डिवाइसेस इंक्लूडिंग सेलफोन्स। सेलफोन्स आपके एविडेंस हो सकते हैं, जीपीएस, लैपटॉप, पीसीज एंड सर्वर्स। तो ये सारे के सारे आपके डिजिटल एविडेंस ट्रैक करने में आपकी हेल्प करते हैं। और ये कौन कौन से क्राइम में आपको डिजिटल एविडेंसेस देखने को मिलेंगे या कौन कौन से क्राइम में आपको डिजिटल एविडेंस इंपॉर्टेंट होते हैं? तो साइबर थ्रेट्स में डिजिटल एविडेंस इंपॉर्टेंट होते हैं, फ्रॉड और स्कैम्स जो होते हैं उसमें, ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड में भी आपके डिजिटल एविडेंसेस इंपॉर्टेंट होते हैं और डिजिटल एविडेंसेस रिलेटेड होते हैं इन क्राइम्स के साथ। साइबर आइडेंटिटी थेफ्ट में आपको डिजिटल एविडेंस की रिक्वायरमेंट होती है, फिर डिजिटल एविडेंस आपको प्रोसेस करना पड़ता है। इंटरनेट काउंटरफीटिंग प्रोडक्ट्स और लेबल्स, तो इनका भी इनलीगली प्रोडक्ट और लेबल की जो काउंटरफीटिंग चलती है ऑनलाइन, वो भी आपको उसमें भी आपको डिजिटल जो एविडेंसेस होते हैं वो रिलेट करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांजैक्शन फ्रॉड, ये सारा कुछ इसके अंदर आएगा। साइबर हरासमेंट इसके अंदर आएगी, साइबर थ्रेड और ट्रेड सीक्रेट्स इसके अंदर आ जाएंगे, कंप्यूटर डेस्कटॉप की फॉर्जरी भी इसके अंदर आएगी, साइबर वैलिडिज्म और डिस्ट्रक्शन इसके अंदर आएगा, इलेक्ट्रॉनिक काउंटरफीटिंग, साइबर स्टॉकिंग, साइबर कॉपीराइट इंफ्रिंजमेंट जो आपके कॉपीराइट को ब्रेक करता है, ऑनलाइन ऑक्शन फ्रॉड या फिर इससे ही रिलेटेड और भी सारी चीज़ें में इसमें आपको कौन से एविडेंसेस, डिजिटल एविडेंसेस कलेक्ट करने पड़ते हैं और डिजिटल एविडेंस का इन्वॉल्वमेंट इनमें होता है। सोर्स क्या होते हैं डिजिटल एविडेंस के? सोर्स का कौन कौन से होते हैं? फ्लॉपी डिस्क आपका सोर्स है, हार्ड ड्राइव आपका सोर्स है, वॉइस मेल, ई डायरी, एक्सटेंडेड हार्ड डिस्क, सीडी या डीवीडीज, यूएसबी मेमोरी डिवाइसेस जो आप मेमोरी चिप्स यूज़ करते हो, मैग्नेटिक टेप्स मीन्स मैग्नेटिक टेप्स अगर यूज़ किए जा रहे हैं, तो ये सारे के सारे क्या हैं? डिजिटल एविडेंस है। एक्सक्यूज मी, PDAs डिजिटल एविडेंस है, स्मार्ट कार्ड, वेब पेजेस, स्कैनर एंड प्रिंटर, फैक्स फोटोकॉपी मशीन्स, डिजिटल फोन सेट्स, आईपॉड्स, सेल फोन्स, डीजी कैम्स, कॉन्फिगरेशन सेटिंग ऑफ डिजिटल डिवाइसेस, ये सारी भी डिजिटल एविडेंस है। आपका GPS डिवाइस, डिजिटल TV और CCTV, ये सारे के सारे क्या हैं? आपके डिजिटल डिजिटल एविडेंस, ये सारे आपके डिजिटल एविडेंस है। टाइप्स